हेलो फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज हम कार एम्पलीफायर के बारे में ही बात करेंगे, जिसमें कि हम टू चैनल कार एम्पलीफायर रहता है, एक फोर चैनल एम्पलीफायर रहता है, एक मोनो एम्पलीफायर रहता है। तो उनको आज हम देखेंगे, जानेंगे किस टाइप का वो रहता है। और उनको हम ना केवल देखेंगे नहीं, उनके बारे में जानेंगे नहीं, बल्कि हम उनको अंदर से ओपन करके उनकी सर्किट भी देखेंगे, किस टाइप से उनकी सर्किट बनी रहती है। तो चलिए फ्रेंड्स देख देख लीजिए। जैसे कि ये मेरे पास एक हमान का टू चैनल एम्पलीफायर है। ये देख लीजिए, ये इसका मॉडल नंबर ये है HMA 200 मॉडल नंबर है। ये टू चैनल एम्पलीफायर है एक हमान का। और ये मार्केट में अगर लेने जाएंगे आप तो 2000 के आसपास आपको मिलेगा। बहुत सी जगह 2500 का भी है, बहुत सी जगह ये 2700 का भी है। तो फ्रेंड, जैसे कि आप नॉर्मल एक सबवूफर कार में चलाना चाहते हैं, या लोग बाग जो भी चला रहे हैं, तो वो क्या है, नॉर्मली एक जो बजट रहता है उसके हिसाब से टू चैनल एम्पलीफायर उनका काफ़ी बढ़िया रहता है। एक सबवूफर को आराम से चला देता है ये, और एक अच्छा आउटपुट आपको दे देता है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इसमें टू चैनल दिए रहते हैं। जैसे एक चैनल ये हो गया है, इसका एक चैनल ये हो गया है। अब जैसे आपको इससे दो स्पीकर चलाने हैं तो आप एक स्पीकर इस चैनल पे डाल सकते हैं, एक स्पीकर इस पे डाल सकते हैं। या जैसे आप सबवूफर चलाना चाहते हैं तो इस इन दोनों चैनल को ब्रिज पे करके, जैसे ये लिखा हुआ है यहाँ पे, ब्रिज पे करके एक सबवूफर आप डाल सकते हैं, और आराम से आपका सबवूफर इस टू चैनल एम्पलीफायर पे चल देगा। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे, इसमें साइड में देख सकते हैं, ये इसके गेन दिया हुआ है, HPF दिया हुआ है, ये एक सोवर दिया है, LPF दिया हुआ है, ये बेस बूस्ट दिया हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स, इसका सर्किट भी बता देता हूँ। मैंने ओपन करके ही रखा हुआ है एम्पलीफायर। ये इसका सर्किट देख लीजिए आप, किस टाइप से इसका सर्किट रहता है। ये इसके मॉसफेट लगे हुए हैं, ये इसके रेजिस्टेंस है बड़े वाले। ठीक है फ्रेंड्स। तो अब फ्रेंड्स इसके बाद आता है फोर चैनल एम्पलीफायर। अब जैसे कि ये देख सकते हैं, मेरे पास एक शिकागो का फोर चैनल एम्पलीफायर है। ये देखिए, ये शिकागो का फोर चैनल एम्पलीफायर है। इसका मॉडल नंबर है CA806। ये फोर चैनल मॉसफेट एम्पलीफायर है। ये अगर आप मार्केट में लेने जाते हैं तो ये आपको 3500 से 4000 रुपये के बीच में मिल जाएगा, और काफ़ी अच्छा एम्पलीफायर है। ये ऑनलाइन भी मिल जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि देख सकते हैं, ये फोर चैनल एम्पलीफायर है, तो इसमें ऐसे ही समझ में आ जाता है कि फोर चैनल आउटपुट दिया हुआ रहता है। तो देखिए यहाँ पे, जैसे कि एक चैनल ये दिया हुआ है, एक चैनल ये दिया हुआ है, ये अपना पावर इनपुट दिया हुआ है, और ये थर्ड चैनल हो गया अपना, ये फोर चैनल हो गया। ठीक है फ्रेंड्स। अब जैसे कि आपको चार स्पीकर चलाने हैं तो आप चारों स्पीकर अलग अलग चैनल पे लगा सकते हैं, या आपको दो सबवूफर चलाने हैं तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये दोनों चैनल को ब्रिज करना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, ब्रिज करके एक सबवूफर इस पे लगा सकते हैं, और एक सबवूफर इस पे लगा सकते हैं। तो ठीक है, इस टाइप से आप कनेक्शन इसके कर सकते हैं। और ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस साइड से भी देख सकते हैं, ये दिया हुआ है इसमें, ये लाइन इनपुट दी हुई है इसकी। ये फर्स्ट चैनल की हो गई, ये सेकंड की हो गई, ये थर्ड की हो गई, ये फोर की हो गई। ये इसके कनेक्शन दिए हुए हैं, इस टाइप से सेटिंग दी हुई है। ये सेटिंग के बारे में फ्रेंड्स आपको जानना है तो इसके लिए मैंने एक अलग वीडियो बनाया है, तो किस टाइप से इसको सेटिंग कर सकते हो और कौन सी सेटिंग किस काम में आती है। ठीक है फ्रेंड्स। तो अब जैसे इसका सर्किट भी देख लीजिए, किस टाइप से इसका सर्किट है। सर्किट भी मैं बता देता हूँ। ये देखिए, इस टाइप से इसका सर्किट है अंदर से। ये देखिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये तो हो गया अपना टू चैनल और फोर चैनल एम्पलीफायर। अब आता है इसके बाद मोनो एम्पलीफायर। ये देखिए, जैसे कि मेरे पास शिकागो का मोनो एम्पलीफायर है। इसका मॉडल नंबर देख लीजिए, मॉडल नंबर है CA555 मॉडल नंबर है। ये क्लास AB का मोनो एम्पलीफायर है, और ये काफ़ी अच्छा है मोनो एम्पलीफायर है, जो कि अगर आप मार्केट में लेने जाएंगे तो ये 5000 के ऊपर ही मिलेगा आपको, समथिंग 5000 से 6000 के बीच में मिल जाएगा आपको। और एक्चुअल में फ्रेंड्स, मोनो एम्पलीफायर का मतलब ये रहता है, मतलब वन चैनल एम्पलीफायर। ये खाली एक ही चैनल पे आपको आउटपुट देता है, और ये खाली सबवूफरों के लिए ही रहता है। इस पर अगर आप चाहें कि स्पीकर चला लें तो आप स्पीकर नहीं चला सकते हैं, क्योंकि इसका आउटपुट काफ़ी ज़्यादा रहता है। टू चैनल और फोर चैनल एम्पलीफायर के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा इसका आउटपुट रहता है, और ये महंगा भी आता है। पर अगर जैसे आपको सबवूफर में प्रॉपर आउटपुट चाहिए,
या आपको 2 सबवूफर अच्छे प्रॉपर आउटपुट चलाने रहते हैं तो उसके लिए मोनो एम्पलीफायर ही सबसे बढ़िया रहता है। ये देख सकते हैं आप, जैसे इसमें कनेक्शंस के लिए दिया हुआ है, ये इसके बैटरी के कनेक्शंस दिए हुए हैं, ये इसके स्पीकर के आउटपुट के दिए हुए हैं। तो इस वजह से कि आप सबवूफर जोड़ना है तो आपको एक सबवूफर यहाँ पे लगाएंगे और एक सबवूफर आपको यहाँ पे लगाएंगे, 2 सबवूफर को ये आराम से चलाएगा। और मैं अभी 311 मॉडल पाइनियर के जो 311 मॉडल के D4 सबवूफर आते हैं, डबल कॉइल सबवूफर, वो 2 सबवूफर को इन पे चला रहा हूँ और मुझे करीबन 1 साल हो गया है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आई है एम्पलीफायर में। यहाँ से इसके आप वो देख सकते हैं कनेक्शंस और सेटिंग्स। ये देखिए यहाँ पे इसके इनपुट दिया हुआ है, ये आउटपुट का दिया हुआ है, इनपुट लेवल दिया हुआ है, ये लो पास फिल्टर दिया हुआ है, ये सबसोनिक फिल्टर दिया हुआ है, ये बेस बूस्ट दिया हुआ है, ये रिमोट दिया हुआ है। ये रिमोट फ्रेंड्स टीवी के रिमोट जैसा रिमोट नहीं रहता है, ये एम्पलीफायर का अलग ही रिमोट रहता है। उसके बारे में अगर आपको जानना है तो उसकी मैंने अलग वीडियो बनाई है, उसके बारे में मैंने उसका पूरा नॉलेज दिया है कि उसको क्या रहता है, उसका काम क्या रहता है, अंदर से वो किस टाइप का रहता है। तो उसके लिए मैंने एक अलग वीडियो बनाई है, मैं डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दे दूँगा, वो भी आप देख सकते हैं। तो इसका फ्रेंड चलिए अपन सर्किट देख लेते हैं किस टाइप से इसका सर्किट है अंदर से। ये देखिए फ्रेंड्स, ये मोनो एम्पलीफायर का सर्किट है। मोनो एम्पलीफायर 2 चैनल एम्पलीफायर से काफ़ी हैवी रहता है। ये देखिए इसकी ये मॉसफेट लगे हुए हैं बड़े बड़े, इस टाइप से इसका सर्किट है। अब ये तीनों एम्पलीफायर को देख लीजिए फ्रेंड्स, आप तीनों एम्पलीफायर को सर्किट को देख लीजिए। जैसे ये अपना 2 चैनल एम्पलीफायर हो गया, ये अपना 4 चैनल हो गया और ये अपना मोनो एम्पलीफायर हो गया। ओके, थैंक यू फ्रेंड्स।